दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि अगस्त में सबसे ज़्यादा कौन सी बाइक बिकी है और उनकी कितनी सेल्स हुई है इंडिया में। तो जानने के लिए बने रहिए हमारी इस वीडियो में। टॉप लिस्ट प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नई वीडियो देखने के लिए। रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350। क्लासिक 350 रॉयल एनफील्ड की ओर से एक बेहतरीन और सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक है इंडिया में। बाइक की अगस्त 2019 में 33,790 यूनिट बिकी है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है इतनी महंगी बाइक के लिए। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको 346 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 20 PS को जनरेट करता है। इसका माइलेज है 37 से लेकर 40 kmpl का। इसमें आपको 5 स्पीड का गियरबॉक्स मिलता है। अब बात करते हैं बाइक की कीमत की, तो बाइक की एक्स शोरूम कीमत है 1,54,000 रुपये से लेकर 1,64,000 रुपये तक। टीवीएस अपाचे 164V। 164V एक बेहतरीन और स्पोर्ट रेसिंग बाइक है। टीवीएस ने इसमें अपना स्पोर्ट इंजन लगाया है। बाइक की अगस्त 2019 में 37,967 यूनिट बिकी है। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको 159.7 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 16.8 PS को जनरेट करता है। इसका माइलेज है 60 kmpl का। इसमें आपको 5 स्पीड का गियरबॉक्स मिलता है। और अब बात करते हैं बाइक की एक्स शोरूम कीमत की, तो बाइक की कीमत है 85,589 रुपये से लेकर 1,03,000 रुपये तक। बजाज सिटी 100। सिटी 100 एक अफोर्डेबल और पुरानी बाइक है इंडिया में। ये बाइक एक ज़माने में बहुत पॉपुलर थी, क्योंकि तब ये बहुत बिकती थी। बाइक की अगस्त 2019 में 38,720 यूनिट बिकी है। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें 102 यानी 102 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 7.7 PS को जनरेट करता है। इसका माइलेज है 89 से 95 kmpl का। इसमें आपको 4 स्पीड गियरबॉक्स मिलता है। अब बात करते हैं बाइक की एक्स शोरूम कीमत की, तो ये 33,722 रुपये से लेके 39,949 रुपये तक की आती है। हीरो पैशन प्रो। पैशन प्रो एक बहुत पॉपुलर बाइक है। इसके कई सारे मॉडल्स हैं इंडिया में। ये बाइक भी एक अफोर्डेबल बाइक है। बाइक की अगस्त 2019 में 56,143 यूनिट बिकी है। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें 97.2 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 8.36 PS को जनरेट करता है। इसका माइलेज है 80 से 85 kmpl का। इसमें आपको 4 स्पीड का गियरबॉक्स मिलता है। अब बात करते हैं बाइक की एक्स शोरूम कीमत की, तो वह है 56,075 रुपये की। बजाज प्लेटिना 100। प्लेटिना को 5 साल से भी ज़्यादा हो गई है इंडिया में, और ये बाइक बहुत सक्सेसफुल बाइक है बजाज की इंडिया में। बाइक की अगस्त 2019 में 56,143 यूनिट बिकी है। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें 102 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 7.9 PS को जनरेट करता है। इसका माइलेज है 85 से 90 kmpl का। इसमें भी आपको 4 स्पीड का गियरबॉक्स मिलता है। अब बात करते हैं बाइक की एक्स शोरूम कीमत की, तो ये 39,987 रुपये से लेकर 48,749 रुपये तक की आती है। हीरो ग्लैमर। ग्लैमर एक अच्छी और सस्ती बाइक है। बाइक की अगस्त 2019 में 69,878 यूनिट बिकी है। बाइक का इंजन की बात करें तो इसमें 124.7 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 11.69 PS को जनरेट करता है। इसका माइलेज है 81 kmpl का। इसमें आपको 4 स्पीड का गियरबॉक्स मिलता है। अब बात करते हैं बाइक की एक्स शोरूम कीमत की, तो ये 62,250 रुपये से लेके 69,950 रुपये तक की आती है। बजाज पल्सर। पल्सर बजाज की सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल बाइक है। ये बाइक एक टाइम पर सबसे पॉपुलर और सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक थी इंडिया में। बाइक की अगस्त 2019 में 83,008 यूनिट बिकी है, और ये सेल्स सारी पल्सर की है, यानी कि पल्सर 150 की, पल्सर 180, पल्सर 1, पल्सर 200, यानी सारी पल्सर की। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें 124.4 सीसी से लेकर 220 सीसी तक का इंजन मिलता है, जो कि 12 PS से लेकर 21 PS तक को जनरेट करता है, और माइलेज भी 40 से लेकर 62 kmpl तक जाता है।
इसमें आपको 5 गियर से लेकर 6 स्पीड गियरबॉक्स तक मिलते हैं। अब बात करते हैं बाइक की कीमत की, वो भी एक शोरूम। ये 65,210 रुपये से लेकर 1,41,000 रुपये तक की जाती है सारे मॉडल। होंडा सीबी शाइन होंडा की सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक है। ये बाइक होंडा की पॉपुलर बाइक है। बाइक की अगस्त 2019 में 84,871 यूनिट बिकी है। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें 124.73 सीसी का इंजन मिलता है जो कि 10.30 PS को जनरेट करता है। इसका माइलेज है 65 kmpl का। इसमें आपको 4 स्पीड का गियरबॉक्स मिलता है और बाइक की कीमत है 57,398 रुपये से लेके 63,228 रुपये तक। हीरो HF डिलक्स एक सस्ती और अच्छी बाइक है। इस बाइक की काफ़ी अच्छी सेल्स होती है। बाइक की अगस्त 2019 में 1,93,194 यूनिट बिकी है, यानी एक महीने में इतनी यूनिट। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें 97.2 सीसी का इंजन मिलता है जो कि 8.36 PS को जनरेट करता है और बाइक का माइलेज है 82 kmpl का। इसमें आपको 4 स्पीड का गियरबॉक्स मिलता है और बाइक की कीमत है 38,990 रुपये से लेके 49,750 रुपये तक। पहले नंबर पर आई है हीरो कंपनी की स्प्लेंडर अगस्त 2019 में सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक है और इतनी ही नहीं, ये बाइक हर साल सबसे ज़्यादा बिकती है। इस बाइक की अगस्त 2019 में 2,73,000 यूनिट बेची गई हैं जो कि सबसे ज़्यादा है। बाइक में आपको काफ़ी सारे मॉडल्स मिलते हैं अलग अलग नाम से, जैसे कि स्प्लेंडर प्लस, स्प्लेंडर आई स्मार्ट, सुपर स्प्लेंडर जैसी बाइक मिलती हैं। इसमें आपको 97.2 सीसी का इंजन मिलता है जो कि 8.3 PS को जनरेट करता है। इसका माइलेज है 80 kmpl का। इसमें भी आपको 4 स्पीड का गियरबॉक्स मिलता है और बाइक के प्राइस की बात करें तो ये 51,865 रुपये से लेकर 56,275 रुपये तक की आती है। सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक यही है। तो कैसी लगी आपको 10 बाइकें? आपको इनमें से कौन सी बाइक ज़्यादा पसंद है? आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए।